हाँ तो दोस्तों, हमारे चैनल पर लगातार दिवाली के एक्सपेरिमेंट जारी है। पिछले वीडियो में देखा था कि हमने एक फैन पे कई सारे अनार लगाए थे, उसको चलाया था, उसमें हमने इलेक्ट्रिसिटी की मदद ली थी। लेकिन इस बार आइडिया काफी चेंज है। हमने यहाँ पे इसके तीनों जो पंख है उस पे रॉकेट लगा दिए हैं और अब हम इसको बिना इलेक्ट्रिसिटी की मदद से सिर्फ इन रॉकेट के पावर से चलाने वाले हैं। हम इन तीनों रॉकेट को एक साथ आग लगा देंगे और फिर देखते हैं कि इस रॉकेट के पावर से ये फैन चल पाता है या नहीं। तो अब हम वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो विशेषज्ञों की निगरानी में बनाया गया है। इस वीडियो में सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा गया है। आप कृपया इसे घर पर दोहराने का प्रयास न करें। हाँ तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे रॉकेट इसके तीनों पंखों के अटैच कर दिए हैं और काफी हमने मजबूत टेपिंग की है ताकि ये रॉकेट इधर उधर ना भागे और इस पंखे को भी घुमाएं। तो मैं अब इसको अटैच कर देता हूँ ऊपर और फिर हम आग लगाने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन आप बिल्कुल दबाना मत भूलना, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज आपको सिर्फ यहीं पे मिलते हैं। तो अब मैं इसको यहाँ पे हवा में लटका देता हूँ। ये इतना सा जो वायर है ना, इतना सा, ये भी काफी अहम होता है एक फैन के लिए। तो मैं इसको भी डाल देता हूँ। देख सकते हैं ये भी जो है घुस चुका है और अब ये फैन चलने के लिए पूरी तरह से तैयार है। हाँ तो दोस्तों, काफी सफल प्रयोग ये साबित हुआ जब हमने इस फैन के तीनों पंखों के रॉकेट अटैच की, तीनों का साथ में आग लगाई और रॉकेट के पावर से ये फैन काफी तेजी से घूमा। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा? वीडियो में जरा भी मजा आया तो हमारे लिए, हमारे इस वर्क के लिए एक लाइक जरूर कर देना। हम मिलते हैं एक ऐसे ही बेहतरीन वीडियो के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।